शूटिंग चालू करना अपना चालू है। हमारे में देखिए मैं चला था है सब शूटिंग का डाई ना है। हाँ कोई डाई शूटिंग चलिए आगे चलिए आगे चलिए आगे चलिए आगे चलिए। गंगा दादा रो कहाँ जा इस गाड़ी गंगा दादा ओके हिम्मत इतनी ही गंगा नंगा हो बन गया चला ये दो चार रुकी जैसा मान लो चलिए वहीं कर चलिए हमारा अपना सर जी अरे आता ना आदमी की कठिन नहीं है कुछ नहीं मारे कहीं अच्छा कौन रूट में डाले बीच में न डाल दे कहाँ डाल देंगे पुलिस कुछ काम न करी पब्लिक भाई यह है कि चिताड़े में वजह लागी यदि कहाँ रोक दी भाई गाड़ी हमसे डाल दी तूने आउटर रोक दी वहीं के हां पता नहीं उबे न करी के रोक वहीं से दूरी रोके पता है भेद बीच मन से के सब भेद दिन के रोकना है वहां चलिए और आगे बढ़िए चलिए आगे बढ़ता मजा बहुत करा गवर्नमेंट को आधे नहीं है गवर्नमेंट के पैसा जीरो की गाड़ी अरे काट है कमाना बात की तो आगे हिल ही नहीं सका रेल रोको वो लिखा है आइए आओ आइए साइड में मारे छाड़ दे गाड़ी निकल जाएगी गाड़ी चलबे नहीं करी चलिए आगे चलिए आगे आइए खड़ी हुई है गाड़ी चलबे नहीं करी खड़ी हुई चलिए जल्दी गाड़ी साइड में डाल दी नहीं क्या के एक जब हाँ सब वीडियो शूटिंग ले रहे हैं वीडियो शूटिंग में रहन तो होता है यार तो कभी यूट्यूब में लोड कर दे हैं यूट्यूब में डाल दे तो मैं अपन शूट के लिए ये कह रहा अपन शूटिंग के लिए अपन शूटिंग के लिए हम ना रहा अरे अपन जब नकरा तो कुछ नहीं कि यार अपन हमारे हमारी शूटिंग करी तो हम अपन कि अपन अरे ऐसा करी ना इसके शूटिंग के लिए बस हो गया आई हां शूटिंग कर रहा है रखा न रही है मां हां ये पार्क नहीं आ रहा है
चल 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 गाड़ी शूटिंग कर रखा ना गाड़ी का तब ना माना जी कि हमारे पास शूटिंग सही है। हाँ कैमरा है कैमरा कैमरा है बता भेजे कैमरा है कि सुबह में तो नहीं रखे आई समझ रही हैं हम ना ही कोई गाड़ी है ना ही जब तक पब्लिक ना भाग गाड़ी लाकर तो वहीं खड़ी हो गए हो कैमरा कहाँ था क्या किलोमीटर दूर बहुत निरीक्षण कर रही बम तो नहीं है कहूँ खा देगा कैमरा पुलिस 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 के कैमरा वो उतार रही सीआरपी कर्फ्यू ना कचरा लैट्रिन कटिंग अरे हाँ ठीक है बता यही से बीस सर जी कैमरा हाँ यार ये खड़ी थी वाउटर में डाले थे आउटर में देख ली कितना नहीं रहे हो ये रिमोट से चला था चल यही आई चल रिमोट कौन ऊपर भाग गई हां दौड़न भागी चाबी निकालन था ऐसा यार पता चला गाड़ी में पैर पलट दी कहता का फायदा है का फायदा है भोपाल घूमने का फायदा है चैनल न्यूज वाले बहुत मरते हैं न्यूज हाँ ये नहीं संख्या ज़्यादा नहीं है इनका वो दफे बहुत पुलिस रही है टूट जान देख ली कितना आगे हेलीकॉप्टर आया बस चल शिवराज सिंह बैठे हैं मार जी और आए थे नहीं रहे ना तोड़े लगे आ गए जाए सर जी वह आप आई रहे हैं जाए थे का फैलाए हैं ना राजनीति चल जाएगा अब याद है जाए कह रहे हैं कि मतलब ऐसा कि पब्लिक भग जाए गाड़ी डाल रहे साइड में जहाँ गाड़ी निकाल लीजिए सामने से पब्लिक के हो है ना छोटा इलाका पुलिस वाले तैयार हैं एकदम लाठी लेके बहुत मरी पुलिस वाले भागत पतन परी हने रेलवे सेलवे कुछ न लागी 10-25-50 चीजें दिखाना इसका गरगा दी है को वही का हां अतनी पब्लिक कहां रख पई यही से निशान था पूरा देखी थे कष्ट करे हैं इनका सब बुला था ये अपन जी मर गई क्या हुआ आगे है पुलिस वाले संजय सिंह संजय सिंह अनुरोध किया लेता हूँ आपसे मुझे 1994 से रेलवे आंदोलन का एक्सपीरियंस है आपके झुलाने से कुछ नहीं होगा आप बोलिए कि सीधे सीधी जिले के सम्मान को ध्यान में रखते हुए और यहाँ 2 मिनट का स्टॉपेज किया जाए अन्यथा कोई भी पब्लिक नहीं हटेगी ड्रोन कैमरा से पूरा फोटो लिया जा रहा है और सीधे टीवी में लाइव किया जा रहा है कौन से मिलान किया जा रहा है जो कैमरा पीछे थे मंत्री भी देख रहे हैं किसी भी व्यक्ति पर लाठीचार्ज करने की कष्ट न करिएगा और किसी महिला को धक्का देने का प्रयास करिएगा हम नहीं तो फिर